अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है कि आर्गूमेंट और बहस होने के बाद आप रिलेशनशिप कैसे ठीक कर सकते हैं, कैसे उसको बेहतर कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, एक तहम्मुल मिजाजी के साथ बातचीत का आगाज़ करना है। उसके बाद फिर आपने अपने एक्ट और अपने वर्ड्स को तस्लीम करना है। आपने एक्सेप्ट करना है आपने क्या क्या कहा, उसकी ज़िम्मेदारी लेनी है। उसके बाद फिर आपने जहाँ आपको मुनासिब लगे आपसे ये गलती हुई है, वहाँ पर आप माज़रत करेंगे। उसके बाद फिर आप उस पर्सन को बताएंगे कि उसकी किस एक्ट और किस बात से आप हर्ट हुए हैं। देन आप उस पर्सन को सुनेंगे, उसको बोलने का मौका देंगे। उसके बाद फिर आप उस पर्सन को बताएंगे कि आप इस रिलेशन या फिर इस सब से जो आप दोनों के दरमियान हो रहा है, आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं, आपकी ज़रूरियात क्या है। देन फिर आप उस पर्सन को बताएंगे कि आप नेक्स्ट टाइम किस तरह से मुख्तलिफ तरीके से बिहेव करेंगे। और इस सारे कुछ में आपने एक चीज़ का ख्याल रखना है कि आप तनकीद और ब्लेमिंग और